वालेकुम मेरे व्यूवर, कैसे उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे। हमारे देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें। आज मैं आया हूँ सदर कैंट में स्टेशन पे कराची में। तो आज का व्लॉग ये कैंट के स्टेशन का ये आपको उम्मीद है अच्छा लगेगा। तो कैंटीन स्टेशन आपको दिखाते हैं पूरा। ये मेरे पीछे देख सकते हैं। ये देखें पीछे ये केबन बने हुए हैं। यहाँ पे बोतलें वगैरह जो है ना, बिस्किट वगैरह तो बहुत महंगे मिलते हैं स्टेशन में से। ये देखेंगे ये सारा कैंट स्टेशन। इधर लोग इंतज़ार में खड़े हुए हैं। ये देखें वीवर, मुसाफिर जो है ना इंतज़ार में बैठे हैं, गाड़ी के इंतज़ार में। ये देखें ये कूली जा रहे हैं और इधर भी देख सकते हैं लोग इंतज़ार में खड़े हैं ट्रेन के। ये ऊपर सीढ़ी हैं, यहाँ से मुसाफिर चढ़ के ऊपर जाते हैं। और ये देखें ये देखें मुसाफिर जो है रवा दवा ट्रेन आ गई। गाड़ी आ रही है। रवाना हो गई है, जा रही है उधर। वीवर अभी गाड़ी रवाना हो रही है। अल्लाह खैर खैरियत से ले जाए जो भी मुसाफिर हैं इसमें।
गाड़ी रवाना हो रही है। देखें इधर अभी गाड़ी रवाना हो गई है, जा रही है। ये देखें वीवर, ये देखें अभी तक रवाना हो रही है। ये देखें गाड़ी रवाना हो गई, जा रही है वीवर लाहौर की तरफ। कूली खड़े हैं गाड़ी के इंतज़ार में, गाड़ी आए तो मुसाफिरों को ये रवाना करना। रिक्शा और बाइक वाले टिकट लेते हैं अंदर जाने के कैंट स्टेशन में। ये देख सकते हैं स्टेशन के सामने रोड पड़ता है, ये सारा देख सकते हैं। ये कैंट स्टेशन है, ये सामने इधर ये देख सकते हैं। ये सारा कैंट स्टेशन का नज़ारा है, कराची कैंट स्टेशन। की वीडियो उम्मीद है आपको अच्छी लगेगी। मैं आया था कैंट स्टेशन में, तो कैंट स्टेशन की आज की वीडियो थी। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो हमारी और नेक्स्ट वीडियो तक हमारे को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।